प्रिय दोस्तों, भाइयों और बहनों, नमस्कार। आज आपके समक्ष बहुत ही अच्छी और उपयोगी चीज़ बताने जा रहा हूँ। बहुत सारे लोगों को गले में खराश, पुराना कफ हमेशा गले में फंसा रहता है। जैसे ऐसे लोग करते रहते हैं अक्सर। स्त्री, पुरुष, बच्चे, बहुत ही लोग इससे दिक्कत से सामना करते हैं। बहुत सारी दवाओं का उपयोग करने के बाद भी यह जड़ से समाप्त नहीं हो पाता है। यह सामान आपके घर में ही आसानी से या इर्द गिर्द आसानी से उपलब्ध होने वाली वस्तु है। इसके लिए आपको सबसे पहले मात्र 5 दाना काली मिर्च आपको लेना पड़ेगा। 5 दाने काली मिर्च रात को सोते समय, खाना खाने के बाद, सब कुछ करने के बाद जब सोने जाएं तो आप इसको गले मुंह में रख लें। मुंह में रखने के बाद उसको धीरे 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 उसको बहुत हल्के स्तर से चूसते रहें। इस तरह से टॉफ़ी जो है घुलता जाएगा, धीरे धीरे वो चूसते जाएं। रात भर इसको चूसते रहें और सो जाएं। मुंह में रखने के बाद से आपको सो जाना है। धीरे धीरे इससे लार जो बनेगा वो घोटते जाइएगा। थोड़ी बहुत सोने में दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन इसके लाभ, चमत्कारिक लाभ, जब आप सुबह उठेंगे तो आपको स्वयं मालूम हो जाएगा। गला बिल्कुल साफ हो जाएगा। इस तरह से आप मात्र 1 हफ्ते इस प्रक्रिया को कर लेंगे तो आपको यह बीमारी जड़ से समाप्त हो जाएगी, जो बड़े बड़े दवाओं से भी नहीं समाप्त होती है। आप इसका उपयोग करके आप स्वयं देखें इसके चमत्कारिक लाभ का। आप आश्चर्य करेंगे कि कितना तीव्र, जो वर्षों से जो भी व्यक्ति, पुरुष, महिलाएं, बाल बच्चे जो पीड़ित हैं, इसमें हमेशा के लिए जड़ से इससे मुक्ति मिल जाएगी। साथ में बहुत सारे लोगों को पानी का, यात्रा करने से, पानी का जगह जगह उपयोग करने से यह अक्सर हो जाया करता है। इसका आप उपयोग जब भी आपको दिक्कत हो तो इसको उपयोग को आप आसानी से कर लाभ उठा सकते हैं। आप इस वीडियो को आप अपने दोस्तों, भाइयों, बहनों को ज़रूर शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद दोस्तों।